धनी श्रीदेव चंद्र जीना, श्री प्राणनाथ निज मूलपति, श्री मेराज सुनाम तेज कुंवर श्यामा, युगल को पल पल करूं प्रणाम, पिया जी को पल पल करूं प्रणाम। प्रथम लागू दो चरण को, धनिये न छोड़ायो खिन, लाख तले लाले मेरे जीव के जीव, इन पांव तले पड़ी रहूं, धनी नजर खोलो बातूं, पलना वालू नेत्रे मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के यही जीवन। धामधनी अक्षरातीत के परम प्यारे लाडले सुंदर साथ जी, आपके चरणों में कोटान को सुंदर साथ जी। श्रृंगार ग्रंथ प्रकरण 21 मंगलाचरण कल संपूर्ण हुआ। 117 चौपाई, जिसको हम लोगों ने बड़े प्यार से श्रवण करके सबूत किया। अब धामधनी के मुखारबिंद और मुकुट की शोभा का वर्णन आता है। ये वर्णन तो करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि ये न चर्चा का विषय है और ना ही सहूर का विषय, ये मात्र चितवन का विषय है। फिर भी धामधनी ने अपने हुक्म से जो वाणी कहलाई, उनके हुक्म से ही हम लोग उसका पठन करेंगे और अपने दिल में धारण करेंगे। इसके अलावे इसका दूसरा कोई विकल्प नहीं है। चितवन में अपने आप की सुरता को लेकर धामधनी के मुखारबिंद को निहारते हुए उसके वर्णन को सुनना है। तो अब हम सभी सुंदर साथ सामूहिक रूप से अपने सद्गुरु का आशीर्वाद लेकर उनके वरद हस्त को अपने सिर पर महसूस करते हुए अब मेरी आत्मा सुंदर श्री परना मिले सुंदर श्री गुम्मट जी के सर्वरस भाग के हाथ अंदर प्रवेश कर धामधनी के अनंत ऐश्वर्य और सौंदर्य से भरपूर मेहर के सागर का स्वरूप, अनंत नूरी रंगों से अनंत नूरी रस के फव्वारे बहते हुए उनके चरणों में सिजदा करती है मेरी आत्मा। और धामधनी की मेहर भरी नजर अपने नूर की बारिश से मेरी आत्मा को भिगो रही, और मेहर की नजर आते ही मेरी आत्म दृष्टि खुल जाती है मूल मिलावे में। सुंदर मूल मिलावा, सुंदर जुगल स्वरूप, सुंदर कंचन रंग के सिंहासन पर विराज,
और हम ब्रह्म सृष्टियों के मूल धन धामधनी के चरणों को स्पर्श करते हुए उसको घेर के बैठे। अब आत्म दृष्टि से धामधनी अपने हुक्म से अपने ही मुखारविंद का वर्णन करा रहे हैं और सुंदर साथ ऐसी सुंदर शोभा को दिल में चितवन के द्वारा ग्रहण करने का हम सब सुंदर साथ मीठा मीठा प्रयास। केस तिलक निलाट दो रेखा चली लग कान, केस न कोई घट बढ़ शोभा चाहिए जैसी सुभान। धामधनी के अमृत सुन श्याम रंग की घुंघराले अतर से भीगे हुए चोय से भीगे अति सुगंधित शिर पे विराजमान और कांधे तक उनकी जुल्फें आती और गोरे नीलवट पर मस्तक नासिका से दो तिलक की रेखाएं नीलवट पर सुशोभित होती और दोनों रेखाओं के बीच में एक लाल रंग की सुंदर बेंदा बिंदी तिलक। ब्रह्म सृष्टियों के मुख के का रंग लाल। 12,000 ब्रह्म सृष्टियों के सम्मिलित मुखार बिंद के गौर उज्जवल लेकिन गहरी लालक लिए हुए और वो लाल तिलक 12,000 ब्रह्म सृष्टियों का स्वरूप है जो गोरे नीलवट में नासिका के ठीक ऊपर बाहों के ऊपर नीलवट के बीचों बीच में स्थित। वो धामधनी का मुखार बिंद का श्रृंगार है जो रूहों के मुखार बिंद की शोभा को नीलवट पे धामधनी ने धारण कर। केश तिलक नीलाट पर दो रेखा चली लग कान और बाल कानों तक आए। सिर के बालों में कोई भी छोटा बड़ा नहीं है, जैसा चाहिए सुभान के सिर पर बिल्कुल वैसा ही। एक श्याम मूर केसन, केश का रंग श्याम काला और काले रंग का नूर उस केश से जिमी से अंबर के बीच में फैल रहा है। चली रोशन बांध किनार और ऐसे काले रंगों की नूरी जगमगाती हुई आभा उठ रही है जो मस्तक के किनारे किनारे होते हुए कानों तक चली गई। इसके साथ ही ललाट से उठने वाले गोरे रंग की
दूसरी ही अद्भुत आभा है। और श्याम रंग की का जगमगाता नूर और नीलवट के गोरे रंग का जगमगाता नूर, आसमान में दोनों माहों माहे करें जंग युद्ध करती हुई, आपस में लाड़ लड़ाती हुई ऐसा सुंदर प्रतीत होती है कि आत्मा का दिल उन नूरी रंगों के अंदर समा जाता है। शोभा चली आई लवने कनपटी, सुंदर केश की शोभा कनपटी तक आती है, चली रोशन बांध किनारे। और श्रवण अंग के किनारे किनारे सुंदर बालों की रेखा आती। दूजी आए मिली दो तरफ की शोभा कहवे न समर्थ। तो इस प्रकार से बालों की शोभा मस्तक पर और कानों तक, और इतनी अद्भुत शोभा है कि इसका बयान नहीं किया जा सकता। बस प्यारी आत्माओं, इसको देखो। याही भांत भौं नेत्र संग, करत जंग दो जोर, स्याह उज्जल सरभर दो, चली चढ़ी टेढ़ी अनी मरोड़। प्यारे सुंदर साथ, चितवन में दामदनी की मेहर से उस अद्भुत शोभा को अपने दिल में उतारने, जो नैनों के ऊपर नीलवट से नीचे भौहें हैं, स्याह रंग, श्याम रंग, अनी है, तिरछे हैं, बांके, और नेत्र श्वेत। करत जंग दो जोर, तो नेत्रों से निकलने वाली श्वेत रंग के नूर और बाहों के श्याम रंग के नूर इस प्रकार से लाड़ लड़ाते हैं कि रंगों में युद्ध होता सा प्रतीत होता है। और वो लाड़ लड़ाते लड़ाते आसमान पर ऐसी ज्योति छा जाती है श्वेत और श्याम की, कि वो निहारते ही बनती। स्याह उज्जल सरभर दो, चली चढ़ी टेढ़ी अनी मन। दोनों नेत्रों की श्वेत रंग के नूर और भौहों के श्याम रंग, दो भौहें दो नेत्र। नेत्र का मूल भाग श्वेत, उसकी नूरी आभा प्रकट होती, बाहों के श्याम रंग के नूर से मिलती हुई ऊपर उठती हुई आसमान तक चली जाती है। अब मेरी आत्मा इसको उठते हुए देखती है और आसमान पर जब नजर जाती है तो वो सारी रंग के नूर जगमग करते हुए आपस में युद्ध करती, जैसे मानो अति लाड़ से एक दूसरे से अरस परस। दो अनिया भौह केसन की, भौहों के जो केश हैं
वो तिरछी, निलाट तले नैन पर, जो गोरे रंग का निलाट है उसके नीचे नैनों के ऊपर ये तिरछे भौं हैं, अति शोभायमान। रेखा बांध चली दो किनारी, आए अनिया मिली बराबर। अब पलकों से लगती हुई बरौनियां, जो बाल है, और भौहों के जो बाल है, दोनों की नूरी शोभा एक दूसरे से लाड़ लड़ाती हुई, अरस परस होती हुई, इठलाती बल खाती आत्मा के हृदय में ऐसे धंस जाती है मानो वहां से कभी निकलेगी ही नहीं। और सत्य है, आत्मा के दिल से ऐसी सुंदर शोभा कभी निकल सकती नहीं। और दोनों बाहों की कोने नेत्रों के कोने से आकर मिल जाती है, और जैसे भौं होने चाहिए बिल्कुल वही आकार लिए हुए सौंदर्य की प्रतिमूर्ति हो जाती। गौर उज्जवल गहरी लालक लिए हुए मुखार पर सुंदर नीलवट गोरे रंग, लालिमा के साथ लाल तिलक रूहे का मुखार पे, रूहे ही धामधनी के मस्तक की शोभा, श्रृंगार और श्याम रंग के केश, भौहें श्याम रंग की, पलकों से बरौनियां श्याम रंग की, और नैन श्वेत रंग की। ये सारे रंग अपने नूर के साथ जब प्रकट होए के आसमान की ओर लहराते हुए जाते हैं तो श्वेत के अंदर से अनेक रंग प्रकट हो जाते, और शाम के भीतर से भी अनेक नूरी रंग प्रकट, और वो सब उठते हुए इठलाते हुए एक दूसरे से लाड़ लड़ाते हुए एक स्वरूप, एक रंग, एक रस होकर आसमान में पूरी तरह से छा जाते हैं, और आत्मा उसके स्वरूप को अपने दिल में धारण करके अति मीठी आनंद का अनुभव कर रही होती है। दो नेत्र किनारी शोभित, घटबड़ ना कोई केस, उज्ज्वल स्या दो लरत हैं, कोई दे न किसी को रेस। ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों नेत्र के किनारे अति शोभायमान, सौंदर्य से परिपूर्ण है, और भौहों के केश सुंदर आकार धारण करके मक्की, अनियारी, तिरछी, नेत्रों के अनियारे कोने से मानो मिलान करती, और नेत्र उज्ज्वल, भौहें और पलकों की बरौनी श्याम, और ये श्वेत और श्याम के प्रेममयी युद्ध को आत्मा अपने दिल में निहारो। विध विध के रंग उससे प्रकट
हो रहे। नूर श्वेत भी धाम धनी के दिल के अंदर, और श्याम भी धाम धनी के दिल के। मधुसागर श्वेत नूर सागर, इन दोनों सागरों की लहरें आपस में मानो युद्ध कर रही हैं, और उस युद्ध का नजारा देखने का श्रेय मात्र परम धाम की ब्रह्म सृष्टियों। तिलक नीलाट न किन किया, असल बन्यो रोशन। कई रंग खूबी खिला ना, तो जो सुंदर गौर उज्जवल गहरी लालक लिए हुए नीलाट की शोभा है, उस पर जो तिलक और उसके बीच में जो बेंदा, लाल गोलाकृति का बेंदा, वो रूहों की शोभा, जो धाम धनी के निलवट पर शोभा है। धाम धनी ने रूहों को मार्फत में तो दिल में बसा रखा है, हकीकत में सबको देखने के वास्ते अपने चरणों में बिठा रखा है, लेकिन उनके दिल ने उनको अपने निलवट पे सजा रखा है। और यही रूहें धाम धनी के निलवट की श्रृंगार है, शोभा है, सौंदर्य। नासिका हक सूरत की, ये जो श्वास देत खुशबोए, ब्रह्मांड पोड़ इत आवत, इत रूह बास लेत सो। सुंदर सा अब नासिका के अंदर प्रवेश कर, धाम धनी का दिल, दिल के अंदर अनंत सागर, जो रस और रंग से परिपूर्ण, अति शीतल सुगंधित नूरी ज्योति के साथ। तो सभी सागरों की सुगंध को दिल से उठती हुई धाम धनी के नासिका से बाहर निकलती, और उस सुगंध से परम धाम सुगंधित हो जाता है 12,000 ब्रह्म सृष्टियों के साथ। और परम धाम की और 12,000 ब्रह्म सृष्टियों की सुगंध को धाम धनी वापस अपनी नासिका से अपने दिल में ले जाते। तो दिल से सुगंध निकलकर छा जाती है परम धाम के स्वरूपों पर, और परम धाम के सुगंधित स्वरूपों को अपने दिल में के सागर में वापस ले जाते। और ये प्रक्रिया हर घड़ी हर पल चलती रहती है, जब धाम धनी के दिल की सुगंध हर आत्मा अपने दिल में लेती है और अपने तन में उस सुगंध का स्पर्श अनुभव करती है। और जब धाम धनी ऐसी उनकी नासिका की आने जाने वाली सुगंध इस ब्रह्मांड को फोड़कर उनके आवेश स्वरूप से अरस परस हो जाती, और ऐसे प्राणनाथ के अद्भुत सुंदर सौंदर्य से
परिपूर्ण स्वरूप के चरणों में जब आत्मा निसार होती है तो उसी सुगंध का अनुभव आत्मा यहां करती है। और पर आत्म परम धाम में करती है। और आत्मा जब आवेश स्वरूप की महर से अपनी सुरता मूल मिलावे में ले जाती है तो उसको भी साक्षात उस सुगंध का अनुभव होता है। बिन मोमिन कोई न ले सके हक नासिका गुण, कहया अर्स हक वतन सो किया दिल जिन। बिना ब्रह्म सृष्टियों की नासिका के इस गुण को, इस सुगंध को कोई और ले सकता। ये खिलवत की सुगंध, ये वाहिद की सुगंध है जो वाहिदत के स्वरूपों को मिलती। हक सूरत की बारीकियां ये जाने अर्स अरपार। हक सूरत यानी धाम धनी का मुखार, उसकी ये जो बारीकियां हैं, नासिका की, नैन की, नीलवट की, केश की, श्रवण अंग की, अधरों की, दंत की, हरवटी की, गालों की, ये मात्र खजाना है ब्रह्म सृष्टियों का। हक सूरत की बारीकियां ये जाने अर्स अरपा। हक सूरत तो जा नहीं जो कोई और होए इब्तदा। कदीमी से तो सिर्फ ब्रह्म सृष्टियां ही हैं, उनके अलावे न उसके पहले कोई था, न अब है और न आगे कभी। ये ब्रह्म सृष्टियां ही उस खजाने के वारिस। तीन खूने तले नासिका, खूना चढ़ता चौथा ऊपर, एक खूबी जाने रूह अर्श की, ए जो अनी आई नमती उतर। ये नासिका की शोभा का वर्णन किया है, जिसको सुंदर साथ अपने दिल में ले ले कि धाम धनी के नासिका के नीचे वाले भाग में तीन कोने और चौथा कोना ऊपर की ओर चढ़ती हुई आई। चौथे कोने की नोक जो उतरते हुए आई है, उसकी विशेषता मात्र ब्रह्म सृष्टियां ही ले सकती। और कोई भी नासिका नुकीली अति सुंदर होती है और धाम धनी की ऐसी नुकीली नासिका को मात्र ब्रह्म सृष्टियां अपने दिल में धारण। दो छिद्रों के गिर्द वाए यो पाखड़ी फूल कटाओ, बीच अनुयायी जो नासिका ए मोमिन जाने मुख भाव। नासिका के दोनों छिद्रों के चारों ओर फूलों की पंखुड़ियों जैसी शोभा आई। दोनों छिद्रों के बीच में ऊपर की ओर जो नासिका की नोक आई है, उससे ब्रह्म सृष्टियां धाम धनी के दिल के भावों को समझ सकते। जैसे नैन इशारे करते वैसे ही नासिका भी इशारा करती, और ये इशारा मात्र ब्रह्म सृष्टियां ही समझ पाती।
दो छेद्र तले अधुर ऊपर, तिन बीच लाख खूने तीन, सोई शोभा जाने इन अधुर की, जो होए हुक्म आधीन। नासिका के दोनों छिद्रों के नीचे और ऊपर वाले होंठ के बीच में जो गहराई है, उसमें तीन कोने। धनी के इस होठों की शोभा को वे आत्माएं ही जान पाती हैं जो धनी के आदेश के अधीन। सुंदर साथ ये तो वर्णन करने में कहते कि वो आत्माएं जो धनी के हुक्म के अधीन, लेकिन हर आत्मा धनी के दिल में होती, और धनी के दिल की बात और इच्छा ही प्रकट रूप में हुक्म कहलाता है। इसलिए रूहें तो धाम धनी के दिल के अधीन होती। और तले जो अधुर, दो जोड़ शोभित जो मुख, रेखा लाल दो शोभित, रूह देख पावे अति सुख। नीचे का होंठ जब ऊपर वाले होंठ से मिलता है तो दोनों का जोड़ मुख पर बहुत अधिक शोभा होता है। सुंदर सा इन लाल अधरों को चितवन में डूब कर निहारे। इस बीच की गहराई वाले भाग के दोनों तरफ ऊपर वाले होठ की अनि किनारे तक आती है और ऐसे नजर आती है जैसे फूल की पाखड़ी है। जैसे फूल की पाखड़ी लाल, कोमल, सुगंधित, वैसे ही धाम धनी के ऊपर वाले अधरों की शोभा आई और नीचे वाले अधुर भी वैसी ही लालिमा को धारण किए हुए फूलों की पंखुड़ी के जैसे जब ऊपर और नीचे के होंठ आपस में मिल जाते हैं तो मानो आत्म और पर आत्म अरस परस हो रही है। धाम के धनी के मुखार बिंदु पे विराजमान अधुरों, वो दो होंठ मानो पर आत्म और आत्म के स्वरूप जो अरस परस हुआ चांद, लालिमा से भरपूर, कोमलता से भरपूर, सुगंध से भरपूर। इन तले गौर हरवती, जानो मुख सदा हसन। और नीचे वाले अधरों के नीचे जो ठुड्डी है, थोड़ी हरवटी, उसके बीच में नाम और उस पर भी लाल बिंदा और गाल मानो हंसते हुए तो हरवटी भी हंस, जैसे गालों में बड़ा गोला कृत ठुड्डी डिंपल पड़ते हैं, हंसते हुए गड्ढे पड़ते हैं, वैसे ही ये बिंदा होता है लाल रंग, गालों पर हंसते हुए प्रकट होता है, हरवटी पर और दोनों गालों। इस शोभा जाने अरबा अर्श की, जिन दिल में हक बसा।
अब जिस आत्मा ने धामधनी के मुखार बिंद को अपने दिल में धारण कर रखा है, उसका दिल तो खिलवत हो जाता है। वो हर घड़ी हर पल अपने ही दिल में धामधनी के सुंदर मुस्कुराते हुए हंसते हुए मुखार बिंद की शोभा को का रस पिया। ये रंग कहे मैं इन मुख पर किन विध कहूं स्वरूप, एक करते मुख वर्णन दिल होत नहीं टूक। सुंदर सा ये वर्णन नहीं, ये चितवन की बात है, चितवन में धारण किया जा सकता। उसके रंगों का वर्णन नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता, कदापि नहीं। क्योंकि जब मैं एक रंग को देखती हूं तो अभी उसको देखकर उसमें डूब रही होती हूं कि कई और रंगों के झरने मेरे दिल में आ जाते, दिल के नैनों के सामने, और मैं भौचक सी रंगों पे रंगों को देखती जाती हूं और जैसे आत्म विस्मृति हो जाती है उन रंगों की आभा को निहारते। वर्णन नहीं हो सकता, सिर्फ आत्मा अपने आत्म दृष्टि से जो धामधनी के आवेश स्वरूप की मेहर भरी नजर से मिली उससे निहार सकते। फिर कहूं हर वटीय से जो सुध होए मुख कमल। अब ये हरवटी से जो नीचे वाले अधरों के नीचे और सुंदर लाक है, जो हरवटी को मानो दो भागों में बांट देती है। और उस हरवटी से मुख कमल की शोभा निखार आ जाता है। हक मुख मोमिन निरखही जिन दिल अर्स। अब ये आत्मा जब प्रेममयी निज बुद्धि के द्वारा आए हुए तारतम के प्रकाश में जागृत बुद्धि से उसको निहारती तो कह नहीं सकती, बस निहार सकती, निरख सकती। और वो हरवटी पूरे उस मुखार बिंद की शोभा में चार चांद जैसे निखार आ जाता है। हरवटी गौर मुख मुतलक खुसरंग बिंदा ऊपर, बीच लाख तले अधुर चार पांखड़ी हुई बराबर। अभी जैसे आत्माएं उसको देख रही कि लाल नीचे वाले अधुर के नीचे हरवटी जो गौर है और मानो मुखार बिंद की पूर्ण शोभा हरवटी में उतर आई। सुंदर सात दामदनी का मुखार बिंद है ही ऐसा। नासिका देखो तो मुखार बिंद की सभी शोभा नासिका पे आ जाती। श्रवण अंग देखो तो उसमें मुखार बिंद की शोभा प्रकट होती है। अधरों पे देखो, नैनों में देखो, निलवट पे देखो, सिर पर देखो, हर अंग में धामधनी का मुखार बिंद पूर्ण रूप से
प्रकट होता है। हर अंग पूर्ण मुख का स्वरूप होता है। और हरवटी के बीच में जो नाक है, तले अधुर, अधुर से नीचे 4 पाखड़ी हुई बराबर, 2 लाल नीचे वाले अधर की और 2 हरवटी की। ये चारों अनंत शोभा को धारण किए। गौर पाखड़ी 2 लाख की, लाल पाखड़ी 2 तिन पर, अधुर अधुर 2 जुड़ मिले, हुई लाख के सर पर। गहराई वाले भाग में 2 पंखुड़ियां गोरे रंग की, इनके ऊपर लाल लाल होठों की 2 पंखुड़ियां लाल रंग की आई। जब ऊपर और नीचे के दोनों होंठ आपस में सटे होते हैं तो उनके बीच में भी नीचे वाली गहराई के समान शोभा देने लगती। जोड़ बनी 2 अधुर की, निपट लाल शोभित, तिन ऊपर 2 पाखड़ी, हरी नेक टेढ़ी भई। दोनों लाल होठों की जोड़ी तो बहुत सुंदर लगती है। ऐसे लगता है कि राजी और श्यामा जी दोनों ऊपर नीचे वाले होठों के स्वरूप। और जब आधे खुले मुस्काते हैं तो रूहें लोटपोट हो जाती, गिर गिर पड़ती। अति शोभायमान ऐसे दोनों होठों की शोभा को सुंदर साथ ऐसे निहारो कि आपके जुगल स्वरूप की शोभा है। दंत सलूकी रंग की, इन जुबा कही ना जाए, मुख मुस्कत दंत देखत, क्यों कहे देऊं बताए। अब श्वेत दंत के रंगों की शोभा का मैं क्या बयान करूं। जब मुस्कुराते हैं आधे अधर खोलकर, तब जो दंत दिखाई पड़ते हैं उसकी शोभा तो आत्मा अपने दिल में लेकर बलिहारी जाती है। क्यों कहूं रंग रसना, मुख मीठा बोल बोलत, स्वाद लेत रस अरस के, जुबा कह ना सके सिफत। राजी की जिह्वा के सौंदर्य का मैं क्या वर्णन करूं। इसी जिह्वा से तो धामधनी अमृत का रस पिलाते हैं अपनी आत्माओं। ये रसना परम धाम के सभी रसों का स्वाद लेती है। धामधनी के दिल के अंदर अनंत सागरों का जो रस है वो धामधनी अपनी मीठी रसना से उसका आनंद सभी आत्माओं को समान रूप से पिलाकर आनंदित करते हैं। और उस स्वाद का, उनकी वाणी के मिठास के स्वाद का वर्णन आत्माएं नहीं कर सकती, बस लोटपोट हो सकती हैं, फिदा हो सकती हैं, कुर्बान हो सकती हैं, बलिहारी जैसा। रस जानत सब अर्स के, रस बोलत रसना बैग, रूहें एक शब्द सुने रस का, तो पावे कायम सुख चैन। ये रसना परम धाम के सभी रसों को जानती है। इस रसना से वाणी के रूप में परम धाम का संपूर्ण रस प्रवाहित होता है। धामधनी जब
कुछ भी कहते हैं अपनी रूहों को, तो वो धाम धनी के दिल का रस आकर रसना पर बैठ जाता है और मीठी मीठी वाणी, मीठे सुगंध वाली वाणी आत्मा को ऐसा रस पिलाती है कि आत्मा आनंद विभोर स्थिति में हर घड़ी हर पल रहती है। नेक अधुर दो खोलही, दंत लाल उज्जल झलकत, अधुर लाल दो पाखड़ी, जानो के नित्य मुस्कत। अब धाम धनी अपने दोनों अधरों को थोड़ा सा खोलते और लाल दंत दिखता है। अब नासिका में जो बेसर है, बेसर से लाल माणिक लटकता है, उस माणिक की लालिमा श्वेत रंग के दंत को लालिमा प्रदान करती है। और जो अधरों की दोनों पाखड़ी वो भी लाल, तो दंत को ऐसी लालिमा प्रदान होती है कि धाम धनी प्रेम का रस लुटाते हुए, मुस्कुराते हुए अपनी आत्माओं को लाड़ से निहार रहे हैं। दंत उज्जल ऐनक ज्यों माहे जुबा दिखाई देती। अब शीशे की तरह दंत पारदर्शी है कि उसके अंदर से रसना दिखाई देती है। देख दंत की नाजुकी अति सुख मोमिन ले, ऐसे सुकुमार दंतों को की शोभा को देखकर आत्मा बलिहारी जाती है। कबू दंत रंग उज्जल, कबू रंग लालक, दो खूबी दंतन में माहे रोशन ज्यों ऐनक। वही माणिक की शोभा और अधरों की शोभा दंतों पे कभी श्वेत, कभी लाल, कभी दाढ़िम की कलियों के जैसे दिखती, अनार के दानों के जैसे लाल, और कभी शीशे की तरह उज्ज्वल श्वेत। मानो उस श्वेत दंत में नूर का सागर समाया हुआ है और नूर सागर के ठीक बगल में नीर सागर की शोभा लाल। तो इन दंतों पे नूर झलकता है तो नीर झलकता है, कभी नूर कभी नीर मिलकर ऐसी अनंत शोभा का दृश्य नूरी प्रकट करते हैं कि आत्मा तो बलिहारी जाती है। खुश रंग बीच सिंघोड़ा, तले दो अनी ऊपर एक, इन दो पाखें खुश रंग, एक कटाव शोभा विसेक। धाम धनी के लाल मुखार बिंद के बीच में नासिका की आकृति सुंदर नुकीले सिंघाड़े के जैसी होती है, जिसके दो कोने नीचे की ओर हैं तथा एक ऊपर की ओर। इन दोनों की पाखें लाल रंग की। नासिका की ये उभरी हुई शोभा धाम धनी के मुखार बिंद की आकर्षण केंद्र बन जाती है। तिन अनी पर दूजी अनी, शोभित सिंघोड़ा सुपेत, ऊपर पाखे दो फिर वली, बीच छेद्र शोभा दो देत।
नासिका के एक कोने के बगल में दूसरा कोना आया, इन दोनों के ऊपर तीसरे कोने से होते हुए घेर कर पाखों की शोभा आई। इनके बीच में नाक के दो छिद्र शोभायमान हो रहे। नासिका की छवि अत्यधिक उज्ज्वल, रंग के सिंघाड़े के समान दिखाई पड़ रही। ऐसी उज्ज्वलता, ऐसी कोमलता, ऐसी आकृति, ऐसी शोभा दिल में धारण की जा सकती, बयान नहीं हो सकती। इन फूल ऊपर आई नासिका, सो आए बीच अनी शोभाए, तिन पर रेखा दो तिलक की, रंग खिन में कहीं देखा। अब नासिका से दो तिलक की रेखाएं नीलवट तक जाती हैं और बीच में लाल रंग का बिंद खुश रंग। दो नेत्र टेढ़े कमल, जो दोनों नेत्र कमल हैं बंके हैं, अनियारे हैं, तिरछे, टेढ़े, चंचल हैं, चपल हैं, तेजवंत तारे हैं, पुतलियां, श्वेत नैन, गहरे हैं, गुझ हैं, गंभीर, सुंदर पलकी, परौनिया। जब पापड़ दो खोलत जानो, कमल दो विकसत। जब पलके उठती हैं तो मानो कमल का फूल खिल जाता है, मानो धामधनी का दिल खुल गया और दो नेत्रों से भरपूर इश्क का रस की झरना बहने लगती है और हमारे मूल तनों को भिगो जाती है और आत्मा भी उस रस से सराबोर हो जाती है। नासिका के मूल से जानो कमल बने अद्भुत, श्याम सेत झाई लालक, शोभा क्यों कहूं अंग लाहूत। प्रियतम के नेत्रों की ओर देखने पर ऐसा लग रहा है जैसे नासिका के मूल से दो अद्भुत रूप वाले कमल के फूल प्रकट हुए। नासिका बीच में मानो कमल के फूल की डंडी हो और उसकी पाखुड़ी ये दोनों नैन कमल। और इसकी शोभा दिल में आत्मा धारण, श्याम सेत झाई लालक, और पलकों की बरौनियां, भौहें श्याम रंग और श्वेत रंग के नैन और उसमें प्रेम की लालिमा। अद्भुत रंगों का मेल सुंदर साथ अपने दिल में धारण करता है। ये लाहूटी रंग है, इसका वर्णन तो धामधनी का हुक्म करा, कोई और नहीं करा सकता। और कई रंग दो कमल में, टेढ़े चढ़ते निपट कटाओ, यह मेहर भरे नूर बरसत, हक सींचत सदा सुभा। और इस प्रकार दोनों नेत्र कमलों में अनेक प्रकार के रंग, श्वेत के अंदर जो नूर सागर है और उसमें लालिमा नीर सागर, और इनके अनंत रंग से भरपूर इश्क की लहरें
झरने के रूप में बहती हुई आत्माओं को घेर लेती हैं और ये मेहर भरे नूर बरस। धामधनी का दिल अनंत सागरों को लेकर मेहर का रस बरसाती हुई नूरी रस। इन नैनों से आत्माएं उसमें झीलती हैं, उसके रस का पान करती हैं और अति आनंद का अनुभव करती हैं। तो सुंदर सा ये चौपाई है 153। गौर गल स्थल गिरधवाए और बीच नासिका गौर, स्याह पांखड़ी कमल पर शोभित टेढ़ियां नूर जहूर। गालों का रंग चारों ओर से बहुत ही गोरा है। दोनों गालों के बीच में नासिका भी बहुत गौर वर्ण की है। धनी के दोनों नेत्र कमलों के ऊपर पंखुड़ियों के समान काले रंग की तिरछी भौहें आई, जिनसे प्रकट होने वाली नूरी आभा अद्भुत, अद्वितीय, अनुपम, अप्रतिम। सुंदर साथ ऐसी शोभा को धारण करके इसमें रस मग्न हो जाए। इसी 154 चौपाई को एक बार सुंदर साथ अपने दिल में दोहरा लो। गौर गल स्थल गिरधवाए और बीच नासिका गौर, स्याह पांखड़ी कमल पर शोभित टेढ़िया नूर जहूर। नूर जहूर। बोलिए श्री प्राण